हेलो। क्या हाल है संदीप? ठीक है। और हाँ, प्रवीण ने पता मैं तो कैफे में। कैफे में था। हाँ मोटा मोटा किसका नहीं है? भाई पता नहीं भी तो। पता क्यों नहीं? तो घर का मेंबर था, वो मोटा का नहीं पता। अरे कहाँ है राम प्रदीप को मोड़ के मना टाइम ही नहीं आता यार, इधर का उधर का बस। अच्छा, और मना कहाँ इतना फुर्सत भी नहीं है आपकी बार। बाकी वोट तो पाएंगे। हाँ देखा यार टाइम पास। टाइम पर तो देखेंगे। मेरी बात सुन, हम्म। सारे एमसी की तो जिस मर्जी की बात ही है। अच्छा वैसे सारे वार्ड में खड़े कौन कौन है पता कुछ? एमसी में। हाँ, एमसी में 4-5 खड़े हमारे को तो। कौन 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 सा वार्ड है सारा? तो संटी रखा। वार्ड कौन सा वार्ड है सारा? 6 6 6। 6 वार्ड है। हाँ सरगन की तो 3 वोटा ही होनी। है 3 वोटा आगे 4 है सरी। मेरी डैडी की और मम्मी की बस। उसका उसके किलो तो कोई लिंक रख गया कि नहीं भाभी किलो? वो तो है ही नहीं, वो तो अपने घर जा रही है, महीने बाद आओगी। अच्छा, महीना हो गया घर जा रही है। हाँ महीने बाद आओगी, एक कितना भेजी तो। जहाँ का होगा पा देगा हम तो वहीं। रमेश पवानी है। किसका? रमेश। अच्छा रमेश तो प्रधान वाली। ना ना ना, रमेश वर्मा। हर 6 वार्ड में। अच्छा ठीक है, पा देंगे भाई पका पका। अपना ही है। अच्छा फैसली भी पुरानी ना। ठीक है। हर प्रधान वाली ये चलती हूँ मैं भी। पता इसमें कहूँ चक्कर पानी पाऊंगा कर पाऊंगा। चक्कर पानी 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 है। हैं? नहीं ना और तो पाएगा। डमरू पे पानी है, डमरू पे सोनू गोयल। अच्छा अच्छा ठीक है। अपना खास है और गरीब परिवार से है, साथ दे देगा अपना जो जीत्या भाई। कोई ना भाई तो पा देगा। पक्की बात है, अगर आने की लोड़ हाँ पड़े बड़ा बना। हाँ ना जरूरत नहीं पड़ेगी। 3 वोटा पड़ जाएंगी तेरे गए थे। हाँ हाँ पड़ जाएंगी। भाई प्रधान की डमरू पे पानी है बस है। हाँ ठीक है कोई ना पा देंगे। चल ठीक है भाई। ठीक है।